वेलकम दोस्तों, जाहुल बाइक केयर में आपका स्वागत है एक और न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस हमारे पास आई है इंटॉर्क। भाई इसका साउंड सुनते हैं पहले, देखो साउंड कितना कैसा आ रहा है। बस बंद कर दो भाई, इसका वन वे आवाज़ कर रहा है। फटाफट से इसका वन वे खोलते हैं। अगर आपकी टीवीएस इंटॉर्क में भी BS4 हो BS6 हो, ये साउंड आता है, ऐसे लगता है जैसे क्रैंक आवाज़ कर रही है। तो भाई होता क्या है, सबसे पहले हमें वन वे चेंज करना होता है, उसके बाद ही कंफर्म हो पाता है कि अंदर से आवाज़ है या नहीं। लेकिन 99% इसे वन वे की आवाज़ होती है। इसका वन वे खोलते हैं और वन वे की क्या हालत हो गई ना, वो भी हम आपको दिखाते हैं। और सेल्फ मारने में भी अगर आवाज़ आती है ना स्कूटी में से, जब सेल्फ मारते हैं सेल्फ मिस हो जाता है। तो गाइस इसका जो वन वे है, इंटॉर्क में वन वे की बहुत शिकायत है। वन वे चेंज करेंगे, इसके लिए हमें प्लास्टिक का कवर खोलना पड़ेगा, फैन खोलना पड़ेगा, मैग्नेट खोलना पड़ेगा। फटाफट से वन वे को बाहर करते हैं और वन वे का पार्ट नंबर आपको दिखाते हैं और इसको कैसे चेंज करते हैं। और इसका जो साउंड है, इस साउंड से आप कैसे छुटकारा पा सकते हो, इस साउंड को आप कैसे सही कर सकते हो। फटाफट से इसको खोलते हैं, बिना देरी करे वीडियो करते स्टार्ट। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फेसबुक पेज देख रहे हो तो भाई फॉलो करें। भाई टीवीएस इंटॉर्क के वन वे में इतनी शिकायत आ रही है भाई, बहुत ज़्यादा। तो भाई इसमें देखो कुछ मिस्त्री क्या करते हैं, अंदर का बैरिंग चेंज कर देते हैं। भाई वो बैरिंग से क्या होता है, 2-4-10 दिन चलाते हो फिर साउंड बन जाता है। भाई बैरिंग चेंज ना करें, इसका पूरा वन वे आता है, गरारी आएगी, इसका बैरिंग आएगा गरारी में लगा हुआ, पूरा सेट आता है। पूरा सेट आपको दिखाता हूँ। टीवीएस जेन्युइन डालें, लोकल भाई बिल्कुल ना डालें। आप लोकल के 1000-800 रुपये खर्च कर दोगे, इससे बेहतर है एक ही बार रो लो, बार बार रोने से बढ़िया। सस्ता रोवे बार बार, महंगा रोवे एक बार, ठीक है। ये कहावत तो आपने सुनी होगी। मैं इसमें भाई टीवीएस का जेन्युइन वन वे मंगवाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कितने का आया है और उसका पार्ट नंबर, फिर इसको जेन्युइन वन वे डाल के इसका साउंड सुनाता हूँ। स्कूटी का एक नंबर साउंड हो जाएगा। अगर आपकी टीवीएस इंटॉर्क के साउंड से परेशान हो ना बहुत ज़्यादा, बिल्कुल सही हो जाएगा साउंड। 100% साउंड सही करके देंगे हम आपको। तो भाई अब हम इसमें फिटिंग करने जा रहे हैं टीवीएस इंटॉर्क में वन वे का सेट। ये हमने अरेंज किया है और भाई ये 3332 रुपये का आया है, बिल्कुल एजेंसी से मंगवाया। पार्ट नंबर है K20800310। BS6 और BS4 का भाई ये सेम होता है, ठीक है। और इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाते हैं अंदर से कैसा होता है। ये इस तरह से पैक में आता है, ठीक है। ये देखिए भाई कुछ इस तरह से होता है वन वे, इस तरह से पैक आता है, ठीक है। ओरिजिनल की पहचाने, अंदर भी टीवीएस की टेप लगी हुई आएगी भाई इसमें, ठीक है। ये देखिए ये होता है वन वे, पूरा सेट ही डलवाओ, बिल्कुल आवाज़ सही हो जाएगी, ठीक है। और दिखाता हूँ मैं इसे खोल के, देखो ये देखो भाई, ये होता है भाई वन वे। ये गरारी आएगी इसकी, है नी, और इसका ये वन वे आएगा, ठीक है। पूरा सेट आता है और इस गरारी में जो नहीं बैरिंग भी आता है लगा हुआ, ये रहा, ठीक है। अब इसको फिटिंग कर देंगे, गाड़ी ऐसी साइलेंट हो जाएगी ना, एकदम पता नहीं लगेगा स्कूटी स्टार्ट है या बंद है, बिल्कुल साइलेंट साउंड हो जाएगा, ठीक है। अब इसको फटाफट से करते हैं फिटिंग। तो भाई इसका वन वे हम खोलने ही देख रहे हो, भैया ने पहले भी कहीं खुलवाए हुए, चोट वोट मार रखी है दबा के इस नेट पे। इसको खोलते हैं बाहर निकाल के और फिर इसका भाई नया फिटिंग करके इसका साउंड सुनाते हैं आपको। तो भाई स्कूटी हमने फाइनली फिटिंग कर दी है भाई, ठीक है। अब मैग्नेट लगा के एक बार साउंड चेक कर लेते हैं भाई। साउंड चेक कराओ, ओके स्टार्ट करो गाड़ी को। ये देखो भाई आवाज़ बिल्कुल ओके हो गई भाई, बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रही थी पहले भाई, बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था इसमें से, ठीक है। तो भाई इसका वन वे ख़राब था, वन वे नया डल चुका है, अब साउंड इसका बिल्कुल ओके हो गया है, ठीक है। अगर आपकी टीवीएस इंटॉर्क में से भी भाई साउंड आता है तो भाई इसका वन वे चेंज कर दो, बिल्कुल साउंड एकदम ओके हो जाएगा। तो भाई वन वे हमने इसमें फिटिंग कर दिया है, साउंड बिल्कुल ओके हो गया है। अगर आपकी टीवीएस इंटॉर्क 125 BS4 हो BS6 हो, इंजन से साउंड आता है, ऐसा लगता है जैसे क्रैंक आवाज़ कर रही है, तो भाई इंजन खुलवाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ वन वे चेंज कर दो, साउंड एकदम बिल्कुल ओके हो जाएगा, गाड़ी एकदम सुन हो जाएगी आपकी। तो गाइस आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर गाइस बाइक से, स्कूटी से रिलेटिव, स्पोर्ट बाइक से रिलेटिव आप कुछ भी जानकारी चाहते हो भाई, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है यूट्यूब पे, आप उसमें कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, पूरी हेल्प करेंगे भाई, ठीक है भाई। थैंक यू फॉर वॉचिंग।